जब राणा सुनते अकबर के कुकृत्यों की कहानी, थे मीना बाजार के दुष्कर्मों की कोई जब बयानी दे। तलवार निकलती झट से बोले काटू कितने सर तो बता, उन कायर मुगलों की कर दूं सुनी कितनी धर तो बता। सैनिक बोले राणा रोग न हमको आज्ञा दे, सालों से फड़क रही है बुझाएं छूटी न रण की आशा दे। राणा बोले रुको जरा रणचंडी को भी मनाएंगे, छिन्न भिन्न कर देंगे या खुद माटी में मिल जाएंगे। एक लिंग बन करके हम वो रण कौशल दिखलाएंगे, मेवाड़ी है रक्त रगों में दुनिया